एक छोटे से गांव में एक दुबली पतली बिल्ली रहती थी। वह कई दिन से भूखी थी और हर घर के बाहर कुछ खाने की तलाश कर रही थी, लेकिन उसे कुछ भी नहीं मिला। चलते चलते बिल्ली ने देखा कि एक कौवा पेड़ की डाल पर बैठा है और उसकी चोंच में रोटी का टुकड़ा है। बिल्ली के मुंह में पानी आ गया। उसने सोचा, इस कव्वे से रोटी छीनने के लिए मुझे कुछ चालाकी करनी होगी। बिल्ली ने कौवे से कहा, अरे कव्वे भाई, मैंने सुना है कि तुम बहुत मीठा गाते हो। क्या तुम मुझे अपना गाना सुनाओगे? कौवा बिल्ली की बात सुनकर खुश हो गया। उसने सोचा, मुझे गाना गाकर इसे दिखाना चाहिए। कौवे ने गाने के लिए अपनी चोंच खोली और रोटी का टुकड़ा नीचे गिर गया। बिल्ली ने झट से रोटी पकड़ ली और मुस्कुराते हुए बोली, धन्यवाद कव्वे भाई, तुम्हारा गाना तो बहुत अच्छा था, लेकिन रोटी और भी स्वादिष्ट है। बिल्ली रोटी लेकर पास की झाड़ी में चली गई और मजे से खाने लगी। कौवा पेड़ की डाल पर बैठा, गुस्से और शर्म से